ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਾਂਗੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 3 3 ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਿੰਨਾ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਹੇਠਾਂ ਹਰੇਕ ਏਪੀ ਲਈ ਪਹਿਲਾ ਪਦ ਅਤੇ ਸਾਂਝਾ ਪਦ ਪੂਰਾ ਕਰੋ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਦੇਖਣ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 3 ਠੀਕ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਦੂਜੀ ਰਕਮ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਨੂੰ ਘਟਾ ਦੇਣਾ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਦੇਖੋ 3 1 ਫਿਰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿੱਛੇ ਖਾਲੀ ਹੋਣਾ ਤਿੰਨ ਇੱਕ ਮਾਈਨਸ ਇੱਕ ਅਤੇ ਮਾਈਨਸ 3 ਇੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਏ ਪੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਦੀ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਪਤਾ ਕਰੋ ਏ ਪਤਾ ਕਰੋ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਜਿਹੜੀ ਏ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਆ 3 ਆ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਡੀ ਡੀ ਕੱਢਣਾ ਨਾ ਡੀ ਕੱਢਣ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਦੂਜੀ ਰਕਮ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਵੈਸੇ ਹੁੰਦਾ ਆਹ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਕੀ ਆ ਏ 1 ਦੂਜੀ ਕੀ ਆ ਏ 2 ਤੀਜੀ ਏ 3 ਅਤੇ ਚੌਥੀ ਏ 3 ਏ 2 ਵਿੱਚੋਂ ਏ ਮਾਈਨਸ ਪਹਿਲੀ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨੀ ਏ 2 ਮਾਈਨਸ ਏ 1 ਜੇ ਨਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਯਾਦ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਦੂਜੀ ਰਕਮ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇੱਕ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਦੂਜੀ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਭਾਵੇਂ ਵੱਡੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਛੋਟੀ ਹੋਵੇ ਦੂਜੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਣਾ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਲਿਖਣਾ ਇਹ ਆ ਗਿਆ 3 'ਚ ਇੱਕ ਗਿਆ 2 ਵੱਡੀ ਰਕਮ ਮਾਈਨਸ ਦੀ ਇਸ ਲਈ ਮਾਈਨਸ ਬਸ ਇੰਨਾ ਕੁ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਸਮ ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਮਾਈਨਸ 5 ਆ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦੂਜੀ ਸਮ ਦੀ ਆ ਰਕਮ ਹੈ ਮਾਈਨਸ 5 ਮਾਈਨਸ 1 3 ਅਤੇ 7 ਇੱਦਾਂ ਦਿੱਤੀ ਏ ਪੀ ਤੁਹਾਡਾ ਏ ਕਿੰਨਾ ਏ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਕਿੰਨੀ ਮਾਈਨਸ 5 ਦੂਜੀ ਕੀ ਕੱਢਣੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਡੀ ਡੀ ਮਤਲਬ ਦੂਜੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਦੇਖੋ ਏ 2 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਹ ਦੂਸਰੀ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਏ 1 ਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਆਹ ਏ 2 ਅਤੇ 1 ਜਿਹੜੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਪਾਉਣੇ ਉਹਦੇ ਹੁਣ ਕੀ ਦੇਖੋ ਦੂਜੀ ਰਕਮ ਲਿਖੋ ਕਿੰਨੀ ਮਾਈਨਸ 1 ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਆ ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਾਉਣਾ ਇਹਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਨਸ ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਆਇਆ ਇਹਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਾ ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਮਾਈਨਸ 1 ਮਾਈਨਸ ਮਾਈਨਸ ਪਲੱਸ ਸੇਮ ਸੇਮ ਕਿੰਨੇ ਪਲੱਸ ਆ ਗਿਆ 5 5 'ਚ 1 ਗਏ 4 ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਡੀ ਕਿੰਨਾ ਆ 4 ਬਸ ਤੀਸਰਾ ਆ ਡੀ ਨੂੰ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਡੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਮਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਠੀਕ ਹੈ ਤੀਜੀ ਰਕਮ ਕੀ ਆ ਤੀਸਰਾ ਪਾਰਟ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਪਾਰਟ ਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਕਰ ਲੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਵੇਖੋ ਤੀਸਰਾ ਅਤੇ ਚੌਥਾ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਆ ਏ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਡੀ ਕਿਹੜਨਾ ਦੂਜੀ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਘਟਾ ਦੇਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 4 ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 4 ਫੋਰਥ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਏ ਪੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੇ ਏ ਪੀ ਹਨ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਏ ਪੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਦਾ ਸਾਂਝਾ ਅੰਤਰ ਪਤਾ ਕਰੋ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਰਕਮ ਇੱਦਾਂ ਦਿੱਤੀ ਸਾਨੂੰ ਚੌਥੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਪਾਰਟ 2 4 8 ਅਤੇ 6 ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਕਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ 16 2 4 8 ਅਤੇ ਕੀ ਆ 16 ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਗੇ ਰਕਮਾਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਏ ਪੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਏ ਪੀ ਹੁਣ ਏ ਪੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਜੇ ਹੈਗੀ ਆ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਕਾਮਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਪਤਾ ਕਰੋ ਡੀ ਪਤਾ ਕਰੋ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਡੀ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਕਰੋ ਉਹ ਏ ਪੀ ਹੁਣ ਪਤਾ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੱਗਣਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਡੀ ਪਤਾ ਕਰਾਂਗੇ ਦੇਖੋ ਏ ਪੀ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਰਕਮਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਏ ਪੀ ਦੀਆਂ 2 4 6 8 ਆਹ ਦੇਖੋ 'ਚ 6 ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਸੇਮ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਣਦੇ ਆ ਸੇਮ ਡਿਫਰੈਂਸ ਅੱਗੇ ਦਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨਾ 2 ਅਤੇ 2 4 ਫਰਕ ਕਿੰਨੇ ਦਾ 2 ਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ 4 ਅਤੇ 4 8 ਫਰਕ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ 4 ਨਹੀਂ ਆਹ ਏ ਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਾਮਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆ ਇਹ ਸੇਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਸੇਮ ਫਰਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਰੀਆਂ ਰਕਮਾਂ 'ਚ ਇਹ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ 2 4 6 8 10 12 ਇੱਦਾਂ ਆਹ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਇਹ ਆਪਾਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਏ 2 ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੀਆਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਘਟਾਓ ਕਰਕੇ ਏ 2 ਮਾਈਨਸ ਏ 1 ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਡੀ ਦੂਜੀ ਰਕਮ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਨੂੰ ਘਟਾ ਕੇ ਦੇਖੋ 4 ਘਟਾਓ 2 ਬਰਾਬਰ ਕਿੰਨਾ ਆ 2 ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਏ ਕੱਢ ਲਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਗਲੀਆਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਕੱਢ ਲਓ ਜੇ ਅਗਲੀਆਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਸੇਮ ਆ ਜਾਏ
तो फिर होनी है। देखो दूजी रकम कि दूजी तो तीजी इन्हों का कटो आ थ्री है ना, ए थ्री माइनस ए दूजी घटाओ, ए थ्री विचों एट विचों चार कटाए कि आना अठ चार कटाए चार, बस इतने तक ही रहन देना। जिदा ही आता डिफरक वक् वक् आ गया तो दस देना ए ए पी नहीं है, देयरफोर ए ए पी नहीं है। क्यों? क्योंकि आ जो कॉमन डिफरेंस वो वक् वक् है, सांझा अंतर साझा अंतर सेम नहीं है, वक् वक् है ले दो वक् वक् है। ओके इदा लिख देना बस आ इन्ना का काम है। दूसरा क्वेश्चन दूजा क्वेश्चन है दो ते सही पांच बटा दो ते फिर तीन ते फिर सत्त बटा दो, कहिंदा ए पी हैगी कि नहीं तुसीं ये पता करो। ए पी पता करना तरीका यही है, एदी ते एदी घटाओ कर लो, एदे विचों एदी घटाओ कर लो, जे सारे सेम होणगियां घटाओ ते फिर तुहाडा आंसर सेम हुंदा। ठीक है, पहला इन्हां दोनों की घटाओ करके देखो, आ दूजी है दूजी चो पहली इनू डी, ठीक है डी इज इक्वल टू दूसरी विचों पहली नूं कढाओ पांच के इनू की कहने आप ए टू है ना, ए टू माइनस ए वन मतलब पांच बटा दो विचों कटाओ कि दो, ये थले बटा एक ला लो। ठीक है थले गुणा की दो आ गया, एक पंजा पांच आ गया, दो दूनी चार कि आया एक बटा दो। हूँ अगलिया दोनों की कटाओ करके देखो, आ दोनों की ये कि पहली एक नवी रकम ए वन टू थे आ तीजी रकम मतलब ए थ्री के ए टू नूं कटाउणा, तीन माइनस किन्ना पांच बटा दो, इतले बटा एक लाओ, दो एकम दो तीन दूनी छे माइनस एक पाँचा पाँचा, देखो छियाँ से पाँच कटे एक बटा दो आ गई ना सेम। फिर अगलिया दोनों की भी कढ़ाउणी, सारे कहते कढ़नी पैनी जे सेम आ गई तो सारिया की कढ़नी, जे तुम वक् हो गया तो फिर पहलिया दोनों की कढ़ के बस करो। चौथी रकम आ चौथी है ना, ए फोर माइनस ए थ्री बराबर सत्त बटा दो, ठीक है आ फोर नू माइनस किन्ना इनू थ्री कर दो बटा एक लाओ ये, ठीक है ये आ गया थोड़े को दो एकम दो एक सात आ सात आ माइनस तीन दूनी छे, लेकिन आ गया सत्तर छे कटे एक बटा दो आंसर। ठीक है की है हम देखो इन्हों के सांझे अंतर सेम होंगे ना, इसलिए लिख देना थले एक लाइन लाइन लिख देनी, मैं इधर लिख देना तुम्हें बुक के थले अपनी कापी के थले नोट करनी। ठीक है इसलिए ए पी है बस बस, ठीक है इन्ना लिखना इन्हें नोट कर लो अपने दोनों क्वेश्चन। ठीक है मैं ना तुम ये वो पार्ट कराने हैं जेडे जोड़े पार्ट है मुश्किल जोड़े तो मुश्किल पार्ट है वह मैं तुम्हें करवा दिना, तुम बाकी जोड़े है ये पार्ट वो करने आप जोड़े आसान पार्ट है। देखो पहला कराता दूजा कराता इधर तीसरा तुम आप कर लेना, घटाओ करके देखनी दूजी चो पहली की तीजी चो पहली दूसरी की चौथी चो तीजी की। ठीक है जो सेम आ गई तो फिर ए पी है, जो नहीं आई तो नहीं, इनू भी कर लेना। आओ क्वेश्चन तुम्हें औखा लगना यह मैं करा दिना पंजा, यदि रकम देखो अंडर रूटा में दिखी मैं तुम्हें नोट करके दसदा पंजवें की रकम की है द फिफ्थ पार्ट यदा दिता हुआ थ्री तो थ्री प्लस अंडर रूट टू आ दूजी रकम आ पहली कली थ्री आ दूजी रकम आ फिर तीसरी रकम कहता ए पी की हैगी प्लस थ्री प्लस टू अंडर रूट टू। ठीक है फिर लास्ट वाली हैगी थ्री प्लस थ्री अंडर रूट टू इस तरह दिखी कहना दसो ये ए पी हैगी कि नहीं। असं की करांगे सब तो पहला तो यदि डी कढ़नी, डी मतलब पहला दूजी चो पहली घटाने ये इनू घटा देना, इनू आप कहने दूजी रकम है ना मतलब ए टू इनू पहली रकम माइनस ए वन बराबर कि आ गया थ्री प्लस अंडर रूट टू नू आ देखो इनू लिखा ये माइनस किया इनू। ठीक है
तो देखो आंसर की हो जाता तीन तो तीन कट्टे गए रह के गया कला अंडर रूट टू। हूँ कि आप इनू कटा ठीक है इनू आप कि ए थ्री तीजी रकम ए थ्री तो दूजी ए टू ठीक है इनू लिखा थ्री प्लस टू अंडर रूट टू ठीक है ये माइनस करना इनू माइनस थ्री प्लस अंडर रूट टू पर जो माइनस करनी हो तो आप पिछली रकम ब्रैकेट से लिखना जो ज्यादा रकम हो ब्रैकेट से लिखी था लिख देना थ्री प्लस टू अंडर रूट टू इन्हों के साइन खोले ब्रैकेट के बाहर की है माइनस इन साइन चेंज होने प्लस माइनस माइनस थ्री आ गया आ प्लस माइनस माइनस अंडर रूट टू ठीक है साइन चेंज किए आ माइ प्लस का सी माइनस का हो गया प्लस का माइनस का हो गया ठीक है हूँ की किया आ थ्री थ्री कट्टे गए ठीक है ना कट्टे गए ना हूँ देखो की कट्टिया जाते पहले का आया ए दूसरे का देखो कि आना आ है दो अंडर रूट टू दो अंडर रूट टू विचों एक ये लाओ एक देखो दो विचों एक गया एक दो अंडर रूट टू विचों एक अंडर रूट एक टू निकल गया तो कि बच जाना एक अंडर रूट टू मतलब तुम इदा मनो आ है दो एक्स आ कि माइनस एक एक्स दो एक्स विचों एक एक्स घटाते की बचना एक्स कला है ना तो वह एक्स ताडा की है अंडर रूट टू इदा हिसाब लाओ कि आ एक ने अंडर रूट किन्ने दो एक अंडर रूट कट्टिया गया कि रह गया एक अंडर रूट ठीक है इनू आप इदा लिखना आ दूजा भी आ गया सेम तीजा भी कट के देखना तीजी विचों चौथी विचों तीजी रकम चौथी की है ए फोर माइनस ए थ्री इज इक्वल टू थ्री प्लस थ्री अंडर रूट टू ठीक है ये माइनस करना इन माइनस थ्री प्लस टू तो अंडर रूट टू ठीक है आप करना थ्री प्लस थ्री अंडर रूट टू इन्हों के साइन चेंज किया प्लस का माइनस हो गया थ्री आ प्लस का माइनस हो गया टू अंडर रूट टू देखो आ तीन तीन कट्टे गए हूँ देखो आ अंडर रूट टू ए तो लग गया अंडर रूट टू सी ठीक है तो तिना चो दो कटाए एक वो एक अपना लाई देनी बस ठीक है अंडर रूट टू आ गया तीजी भी सेम फिर देखो सारे आ गए ना सेम ए भी सेम ए भी सेम ए भी सेम य मतलब ए की है ए पी देयरफॉर ए एक ए पी है ठीक है इनू कर लेना तुसी नोट ठीक है हूँ मैं तुम्हें यदा क्वेश्चन करना छेवं पाठ छेव जो मुश्किल पाठ है ना मैं तुम्हें करा दें सिक्स्थ पाठ की है जीरो पॉइंट टू जीरो पॉइंट टू दूजी रकम जीरो पॉइंट टू टू फिर तीजी रकम जीरो पॉइंट टू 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 तो फिर चौथी रकम जीरो पॉइंट टू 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 तो टू यदा चार रकम हो जाए पहला की आप करना डी भी नाल कर देना उन्हें कहना सांझा अंतर भी पता करो जेदा डी होया तो उन्हें नाल ही कट देना पहली रकम की करनी आप दूजी चो पहली कटा ए दूजी है ना ए टू माइनस ए चो की कर देनी पहली रकम यदा कोई ए नहीं देखना ए टू माइनस ए वन की है यदा मतलब है दूजी रकम तो यदा रकम पहली रकम ठीक है इसलिए आ टू तो आप वन इन्हों के पैरों से पाया इन लिखना जीरो पॉइंट टू टू माइनस जीरो पॉइंट टू ठीक है बराबर कि आ जाएगा तुम्हारा देखो इधर मैं रफ नहीं तुम करके दिखा पॉइंट के थले पॉइंट लिखी का हों देखो तो ना मैं थोड़ा जहा करके दिखा तुम घटाओ कि करनी होंगी है पॉइंट के थले पॉइंट आना चाहिए जीरो पॉइंट टू टू पा लिया तो फिर पॉइंट के थले पॉइंट पा लेना तो कि थले गया जीरो पॉइंट टू कि आ गया टू पॉइंट दो च दो एक दो च दो जीरो तो पॉइंट जीरो टू पॉइंट जीरो जीरो पॉइंट जीरो टू आना ठीक है घटाओ करोगे तो हूँ दूसरी रकम चो घटाओ इनू इनू ए थ्री विचों ए टू कटा दो नौवीं का हूँ कि करना सर जी तो फाइनल नहीं करता इन्हों के जो घटाओ करोगे तो आना जीरो पॉइंट दो च दो गए जीरो देखो दो च दो गए जीरो तो फिर लाया जाना दो आ देखो तेम ने ना
आ कि आया 0.02 आ कि 0.002 इतने ही बस इन्हें छड़ देना जिते सेम नहीं आते उन्होंने ले देना देयर फोर ए ए पी नहीं है क्योंकि सांझा अंतर सेम नहीं है जो सेम नहीं लिख लो जो वक् वक् है लिख दो ठीक है वक् सेम नहीं लिख दो ठीक है सेम नहीं है बस ठीक है वो दूसरी वक् वक् लिखे आ जाए भावें उत्तर वक् वक् ले लो जो इदा ले लो सेम नहीं जिदा तुम चंगा लगे ठीक है ये छेवां पार्ट हो गया तुहाडा उस तो बाद आप मैं तुम करा दिना जो मुश्किल पार्ट है मैं तुम दस्या मैं उही कराने ये आ भी हो जाना आराम ना सतवा भी हो जाना आ भी आराम ना हो जाना ठीक है माइनस एक बटा दो अठवा ठीक है आराम ना हो जाना अठवा नहीं तो मैं तुम्हें करा देना बटे वाली रकम देख के तुम डर जाने पहले ही अठवा पार्ट है किनवे का क्वेश्चन का तीसरे का क्वेश्चन नंबर थ्री का अठवा पार्ट आ कि यार रकम दिती माइनस एक बटा दो दूजी भी माइनस एक बटा दो तो तीजी भी माइनस एक बटा दो तो चौथी भी माइनस एक बटा दो पहला की करना होंगे दूजे विचों पहली घटानी है ना उन्होंने आप कहने डी बराबर ए टू माइनस ए वन मतलब माइनस एक बटा दो विचों इनू घटाना ठीक है इनू घटाना तो आप पहला पानी घटाओ फिर यदि आ माइनस वो पिछों आई है इनू एक बटा दो इदा लिखना ठीक है हूँ आ माइनस माइनस की हो गए प्लस माइनस एक बटा दो माइनस माइनस की हो गए प्लस एक बटा दो आ कटे गए जीरो ठीक है बड़ा आसान है तीजी चो फिर करो ए थ्री माइनस ए टू ये इनू मतलब आ फिर सेम बनना माइनस एक बटा टू माइनस इनू जो करोगे आ माइनस एक बटा दो आ साइन खोल लो माइनस एक बटा दो आ गया आ माइनस माइनस हो गया प्लस एक बटा दो आप फिर कट्टे गए जीरो तीजी का भी सेम आना ए फोर माइनस ए थ्री माइनस एक बटा दो माइनस माइनस एक बटा दो तो यह आ गया माइनस एक बटा दो माइनस एक बटा दो आ कट्टे गए तो जीरो आंसर सेम है इतना लेना देयर फोर ए ए पी है ठीक है नोट कर लो तुम ठीक है उन्हें पूछा सांझा अंतर कितना जीरो आ डी तुसी मैं तुहानू तां इत्थे डी लिखाया डी का मतलब ही हुंदा जी सांझा अंतर आ लिखा ही तुसी जीरो ठीक है उस तो बाद मैं तुहानू दसा नौवां पार्ट तुसी आप कर लेना दसवां भी कर लेना तुसी और नौवां भी तुसी आप कर लेना ठीक है बड़ा आसान जिहा पार्ट है दसवां भी आप कर लेना उस तो बाद मैं तुहानू करा दिंदा ग्यारहवां ग्यारहवां पार्ट रकम की है ए ए स्केयर ए क्यूब तो ए फोर ठीक है पहला डी कढ़ना ना ये इनू माइनस मतलब ए टू के ए वन माइनस करना ए टू देखो कि रकम है ए स्केयर विचों माइनस कर देनी ए इन्हों की घटाओ नहीं होंगी स्केयर वाले की स्केयर वाले चो घटाओ होनी इदा ही रहन देना ठीक है फिर उस तो बाद की करना सिंबलाइज ए थ्री माइनस ए टू तीजी विचों इनू घटाओ ए दी तीन विचों घटाओ ए दी दो नू इन दी भी नहीं होनी ए दी तीन विचों ए दी तीन विच आई वाली घट होने हैं ठीक है ठीक है उस तो बाद ए फोर माइनस ए थ्री मतलब ए फोर की पावर चार विचों ए दी पावर तीन घटानी ठीक है इन दी भी घटाओ होनी नहीं मतलब सांझे अंतर की है वक् वक् दे देना ए ए पी नहीं है क्योंकि सांझा अंतर सेम नहीं है मैं दसा इन की घटाओ नहीं होंगी देखो ए स्केयर विचों ए स्केयर वाली रकम घट होनी ए थ्री विचों थ्री वाली घट होनी इदा नहीं होनी ठीक है
अच्छा इस तो अगला सामने मैं तो नौवा देखो एक 11वां हो गया उस तो बाद तड़ा 12वां सम 12वां सम मैं इंपॉर्टेंट है मैं तुम्हें आप करा देना देखो इधर कराना 12वां बड़ा क्वेश्चन है 12वां पार्ट है ना